देखिए फ्रेंड, अगर आपके चॉइस है एम्पलीफायर में नो साउंड की प्रॉब्लम, सबसे पहले स्पीकर लगाइए। 2 नंबर पिन इसके जो है सिग्नल इनपुट है, यहाँ पर अगर उंगली टच करके हल्का सा टच करेंगे तो हमिंग की आवाज़ आएगी। इसका अर्थ आती है कि हमारे आईसी जो है बिल्कुल ओके है, वायरिंग वगैरह में दिक्कत है। और यहाँ से अगर हमिंग नहीं आती है, वायरिंग सभी कुछ ओके दिख रहा है, तो आपको क्या करना है कि एक मल्टीमीटर प्रोब को यहाँ ग्राउंड पर लगाना है। इसके बाद यहाँ से पिन काउंटिंग करना है 1 2 3 4। चौथी नंबर के पिन पर हमारी यहाँ से एक जंपर होकर ये हमारे प्लस वाले कैपेसिटर से पॉजिटिव सप्लाई आती है और नेगेटिव ये नेगेटिव और पॉजिटिव पर यहाँ से सप्लाई आती है चौथी नंबर पिन पर। तो आपको यहाँ 12 वोल्ट मिलना चाहिए। चौथी नंबर पिन पर आपको 12 वोल्ट सप्लाई मिलनी चाहिए। अगर 12 वोल्ट सप्लाई नहीं मिलती है तो आप यहाँ से प्लस वाले कैपेसिटर से एक वायर लेकर चौथी नंबर पिन पर जंपर कर दीजिए। डायरेक्ट आपका आईसी से आवाज़ आने लगेगा। सप्लाई मिसिंग की वजह से आवाज़ नहीं आ सकता, ठीक है। और सप्लाई अगर आ रहा है, आईसी हीट हो रहा है, तो आईसी चेंज करिए। आपका जो फॉल्ट है 100% क्लियर हो जाएगा। इतने के अंदर ही फॉल्ट आता है, बाकी और ज़्यादा कुछ आता नहीं है वैसे।